بسم الله الرحمن الرحيم. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا حاتم أن يزيد بن أبي عبيد أن سلمة قال كان علي تخلف عن النبي صلى الله عليه وسلم في خيبر وكان رميدا، فقال أنا أتخلف عن النبي صلى الله عليه وسلم، فلحق به، فلما بتنا الليلة التي فتحت قال لأعطين الرأية غدا أو ليأخذن الرأية غدا رجل يحبه الله ورسوله يفتح عليه فنحن نرجوها، فقيل هذا علي فأعطاه ففتح عليه. حضرت علی نے شرکت نہیں کی تھی خیبر میں، کیونکہ ان کے آنکھ میں تکلیف تھی، آنکھ آئی ہوئی تھی، لیکن بعد میں ان کو احساس ہوا، انہوں نے کہا کہ کیا میں پیچھے رہ جاؤں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، انا اتخلفو، اس میں حمزہ مقدر ہے اور وہ حمزہ انکاری ہے، استفہام انکاری ہے، اتخلفو کیا میں پیچھے رہ جاؤں، انکار ہے کہ میں پیچھے کیسے رہ جاؤں، میں پیچھے نہیں رہ سکتا اگرچہ میرے آنکھ میں تکلیف ہے. چنانچہ وہ جامع اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خیبر کے قریب پہنچنے ہی والے تھے، گھٹنے میں جامع لی، اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا خیبر فتح نہیں ہو رہا تھا. سب سے پہلے حضرت ابو بکر کو کے ہاتھ میں جھنڈا دیا، وہ واپس آ گئے، فتح نہ کر سکے. حضرت عمر کو یا محمود بن سلمہ کو، ان دونوں میں سے کسی کو دیا، وہ بھی واپس آ کے فتح نہیں کر سکے. تو آپ نے ایک رات فرمایا کہ کل میں ایسے شخص کے ہاتھ میں جھنڈا تھماؤں گا جو اللہ اور رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ رسول بھی اس سے محبت کرتے ہیں، تو اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ فتح نصیب کرے گا. رات بھر لوگوں میں چرچا رہا، گفتگو رہی، لوگ مسترب رہے کہ معلوم نہیں کس کے حق میں آپ فیصلہ فرمائیں. ہر کوئی اپنے اپنے بارے میں امید کر رہا تھا، لیکن صبح آپ نے فرمایا، حضرت علی کو بلایا، لوگوں نے کہا کہ ارے بھائی ان کو تو آنکھ میں تکلیف ہے، باہر گئے، کہا کہ بلاؤ، اب جا آئے سامنے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے باہر کے ان کی آنکھ پر دم کر دیا، آگ بھی ٹھیک ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت علی کے ہاتھوں خیبر کو کیا کیا، فتح کرا. آگے پڑھی، چلی آگے، اگلی روایت. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن ابي حازم قال اخبرني سهل بن سعد رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر لأعطين هذه الرأية غدا رجلا يفتح الله على يديه يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. قال فبات الناس يذوقون ذاك يذوقون يذوقون کے معنی رات بھر گفتگو کرتے رہے، یا داخل قوموں لوگوں کا مسترب، بے چین ہونا، غلطا و پیٹا ہونا، سب ہے کہ نہیں، آپس میں چرچا رہا، گفتگو ہوتی رہی، غور خوض کرتے رہے آپس میں کہ آخر دیکھو کن کو جھنڈا آپ دیتے ہیں. دیکھیے ابو حازم آیا، ابو حازم کثرت سے سند میں آتے ہیں، اور ان سے مراد سلمہ جو ہے بن دینار، سلمہ بن دینار ہے، یہ ابو حازم سے مراد ہے، العرج ان کا لقب العرج بھی ہے. چلیے. فلما اصبح الناس غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجون ان يعطاها، فقال اين علي بن ابي طالب؟ فقالوا هو يا رسول الله يشتكي عينيه. قال فارسلوا اليه فاتي به، فبصق رسول الله صلى الله عليه وسلم في عينيه ودعا له فبرا حتى كان لم يكن به وجع، فاعطاه الرايه. فقال علي يا رسول الله اقاتلهم حتى يكونوا مثلنا، فقال انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم، ثم ادعوهم الى الاسلام واخبرهم بما يجب عليهم من حق الله فيه، فوالله لان يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من ان يكون لك حمر النعم. حضرت علی آئے، آپ نے دم کر لیا، آپ ٹھیک ٹھاک ہو گئی. حضرت علی کا کہنا ہے کہ اس کے بعد میرے ہاتھ میں میں نے کبھی بھی تکلیف محسوس نہیں کی. حضرت علی نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھیج تو رہے ہیں، میں جا کے ان سے جنگ کروں گا، یعنی مسلمان بنانے کے لیے،
उनसे जंग करूंगा ताकि वो मुसलमान हो जाए, हमारी तरह हो जाए। आपने फरमाया कि उनफुज अला रिस्लका, रिस्लका यानी नरमी और आहिस्तगी के साथ जाओ, सुकून के साथ जाओ, जल्दबाजी मत करो, यहां तक के तुम उनके साहा में, साहा में यानी उनके घर का जो अगला ये होता है मैदान होता है, उनके मैदान में, घर के सामने मैदान में जाके उतरना और उन्हें इस्लाम की दावत देना और उन्हें बताना इस्लाम लाने के बाद कौन सा हक अल्लाह का फर्ज होता है उन पर। तो इस्लाम की दावत देनी है, कहा कि ये नहीं कि बस जंग दावत ना दो, असल मकसद तो ये है कि लोगों को हिदायत मिले। एक आदमी को भी अगर दावत से हिदायत मिल जाती है तो तुम्हारे लिए सुर्खूंटों से बेहतर है। अब सुर्खूंट अरबों के यहाँ बहुत बड़ी चीज थी, सुर्खूंट ये जो है बहुत बड़ी चीज, बहुत बड़ी नेमत थी उनके यहाँ, इस वजह से ये दिया सुर्ख वहां के लिहाज से। अब यहाँ हो सकता है कि ऊंट कौन सी बड़ी आपने वो दे दी, अरे सोना चांदी और कुछ इस तरह की चीज, वो बहुत बड़ी चीज थी उनके यहाँ ऊंट, और ऊंट ही पे उनकी पूरी जिंदगी منحصر تھی۔ چلیے۔ قال حدثنا عبد الغفار بن داود قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن حا وقال حدثني احمد قال حدثنا ابن وهب قال اخبرني يعقوب بن عبد الرحمن الزهري عن عمرو، مولى المطلب عن انس بن مالك رضي الله عنه قال قدمنا خيبر فلما فتح الله عليه الحصن ذكر له جمال صفية بنت حويين حوي بن أخطب وقد قتل زوجها وكان عروسا فاصطفاها النبي صلى الله عليه وسلم لنفسه فخرج بها حتى بلغنا سد الصهباء حلت فبنى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صنع حيسا في نطع صغير ثم قال لي آذن من حولك فكانت تلك وليمة على صفية ثم خرجنا إلى المدينة فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم يحوي لها وراءه بعباءة ثم يجلس عند بعيره عند بعيره فيضع ركبته وتضع صفية رجلها على ركبته حتى تركب۔ تو مار کر جو قیدیا، جو لوگ قید کیے گئے مردوں کو، تو ان لوگوں کو کیا کر دیا، قتل کر دیا، لیکن بیوی بچے جو ہے قید میں آئے، ان میں سردار کی بیٹی ہے، سردار کی بیٹی حویب بن اخطب کی بیٹی بھی کیا کہتے ہیں، वो भी कैद होकर आई और अभी नई शादी हुई थी, किनाना बिन रबी से उसकी नई शादी हुई थी सरदार की बेटी। बाहर कैफ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनके हुस्न जमाल का जिक्र किया गया तो कुछ रिवायतों से पता चलता है कि तकसीम कर दिया था और वो देहिया कलवी के हिस्से में गई थी। तो लोगों को ये था कि भाई वो सरदार की बेटी है तो अल्लाह के रसूल ही के लिए ज्यादा मौजू है। बाहर के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तहवील में ले लिया और उनकी नई शादी हुई थी किनाना बिन रबी से और वो कत्ल किया गया खैबर की जंग में। और कानत अरूसन, अभी वो दुल्हन थी, नई शादी हुई थी। अरूस का अलग दूल्हा दुल्हन दोनों पे बोलते हैं। फस्तफा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नफ्स के लिए उन्हें चुन लिया। सफी किस माल को कहते, माले गनीमत जानते हैं, खुमुस भी जानते हैं, और सफी जो है कि मुश्तरक माल जो अभी मिला है माले गनीमत, उसमें से अल्लाह के रसूल अपने लिए कुछ ले ले, कोई अच्छी तलवार हो, कोई अच्छा कैदी हो, तो उसको सफी कहते हैं। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक था। और कुछ लोग कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह जो भी, मतलब ये है कि अमीर होगा, कायद होगा, खलीफा होगा, उसको भी ये हक पहुंचता है सफी का भी कोई। बाहर कहे ये माले सफी, सफिया देखो उसी माले सफी से चूट के थी, इस वजह से सफिया पड़ गया। उनका नाम सफिया नहीं था, उनका नाम जैनब था, असल नाम जैनब था। और सफिया कब से पड़ा, चूंकि वो खास माल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो गनीमत के तकसीम से पहले अपने लिए ले ले, उसको सफी कहते हैं। तो सफिया सफी की तरफ निस्बत करते हुए, तो बाहर कह अब
आप उसको उनको लेकर चले चले 3 दिन तक आप मुसलसल सफर करते रहे। बीच में उतरे थे सद्दुर रोहा और बाद में कुछ और नाम है सद्दुर रोहा है, यहाँ सद्दुर साहबा है और कुछ रिवायतों में सद्दुर रोहा है। एक ही जगह के दो नाम है या अलग अलग जगह है करीब करीब, इस वजह से कभी सद्दुर रोहा कह दिया जाता है कभी सद्दुर साहबा। तो 3 दिन चलने के बाद आपने मक्के और खैबर और मदीने के बीच में एक जगह है इस्लाम की, वहां पे आपने पड़ाव किया। तो हमको उस वक्त तक हलाल नहीं हुई थी, अब तक 3 दिन के बाद वो हलाल हुई यानी हैज से पाक हुई। तब आपने क्या किया, उनसे खलबत की, सोहबत की। भाई अब तो शादी की थी तो वलीमा भी तो है, तो वलीमा के लिए कोई जरूरी नहीं है, अपनी हैसियत के मुताबिक हालत के मुताबिक बहुत मामूली वलीमा था। हैस बनाया और एक दस्तरखान पे नित चमड़े के दस्तरखान को, छोटा सा दस्तरखान, क्योंकि इतना था ही नहीं कि बड़ा दस्तरखान बिछाया जाता। हैस किसे कहते, खजूर पनीर, खजूर पनीर और शहद, ये 3 चीज मिला के बनाते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, घी, शहद नहीं घी, पनीर घी और खजूर, ये 3 चीज को मिला देते हैं तो वही हैस होता है अरबों के यहाँ। फिर आपने मुझसे कहा, हजरत अनस कहते हैं कि भाई कुछ और लोगों को बुला दो, इर्द गिर्द जो कुछ लोग हैं, ये नहीं कि सारे लोग, क्योंकि बहुत मुख्तसर सा खाना था। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वलीमा था हजरत सफिया पर निकाह से, निकाह करने पर। फिर हम मदीने निकले तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप क्या कह रहे हैं, अपनी सवारी के पीछे उनके लिए, हजरत सफिया के लिए अपने पीछे सवारी पर क्या कर रहे हैं, युहवी बे अबा अतिन, एक चादर के जरिए से पर्दा बना खींच रहे हैं, पर्दा कर रहे हैं। सुमय यजलिसो इंद बैरही, तो ऊंट तो बहुत ऊंचा होता है, औरतों के लिए तो चढ़ना मुश्किल है, वो भी नई नवेली, तो आप ऊंट के पास बैठ गए, अपने ऊंट के पास, और अपने घुटने को ऊंट के पास रख दिया। हजरत सफिया ने आपके घुटने पे पैर रखकर ऊंट पर सवार हो, बताओ सफिया तो रिजलहा अला रुकबते ही है अला रुकबते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हत्ता तरकर, इस तरह से वो सवार हो। चलिए हदसना इस्माइल उबनो जी, قال حدثنا إسماعيل قال حدثني أخي أن سليمان أن يحيى أن حميد الطويل سمع أنس بن مالك أن رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أقام على صفية بنت حوي بطريق خيبر 3 أيام حتى أعرس بها وكانت في من ضرب عليه الحجاب. هاتو يحضر صفية كل لوگوں میں سے تھی جن پر پردہ تھا. دیکھئے لونڈیوں پہ پردہ نہیں ہے حجاب نہیں ہے तो अपने मुंह को ढाके है, उनका सत्र है बहुत मामूली, जो मर्दों का सत्र है उतना औरतों को, लौंडियों का भी होता है, आजाद मर्दों का भी होता है। तो आजाद औरतों पर पर्दा है, लौंडियों पे पर्दा नहीं। असल में लोगों में ये था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे जो सोहबत की है, खलबत की है, बहसियत बाबी के की है या ये है कि बहसियत बीवी के की है। लोगों में ये था कि देखो अगर पर्दा करते हैं तब तो समझिए कि अपने अक्द निकाह में ले लिया, और अगर पर्दा नहीं करते तो समझो कि बांदी की हैसियत से आपने उन्हें बांदी बना लिया। दरअसल वो बांदी ही थी, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे निकाह कर लिया था और उनको अपने अक्द में ले लिया था, वो अजवाज मुतहरात में से हो गई थी, और महर क्या दी थी, वही आजादी की, मैं आजाद करता हूँ और तुम्हारी महर में मैं आजादी ही को मुकर्रर करता हूँ। तो आजादी भी महर में मुकर्रर की जा सकती है। इससे पहले बताया अगर इमाम अबू हनीफा इमाम मालिक वगैरह इनकार करते हैं इसका, ठीक है किताबों में सब उनकी क्या मतलब क्या दलील है,
सही तो यही है कि इससे बढ़कर क्या दलील हो सकती है, और खसूसियत का दावा सही नहीं है। हर चीज में कह दो कि अल्लाह के रसूल के साथ खास है। अरे भाई असल तो यही है कि हमारे लिए आइडियल है, नमूना है, और हम उनके कौल फेल पर अमल करें। अगर कोई बात खास है तो खसूसियत की दलील होनी चाहिए। जैसे तहज्जुद फर्ज है, था आप पर तहज्जुद की नमाज, आम मुसलमानों के लिए तो नफल है, लेकिन आप पर ये नमाज फर्ज थी तो नाफिलतन लका मिन दूनिल मोमिनीन, साफ है कुरान मजीद में। आपके जो खसाइस हैं उनमें हर एक खसूसियत की कोई ना कोई दलील है। अगर ये खास है तो दलील खसूस बताओ, तब तो हम भी मान लेते हैं। قال حدثنا سعيد بن ابي مريم قال اخبرنا محمد بن جعفر بن ابي كثير قال اخبرني حميد انه سمع انس رضي الله عنه يقول اقام النبي صلى الله عليه وسلم بين خيبر والمدينه ثلاثه ليال يبنى عليه بصفيه، فدعوت المسلمين الى وليمته وما كان فيها من خبز ولا لحم، وما كان فيها الا ان امر بلالا بنت بانطاء فجثت بلالا. جو نتا کا لفظ ہے، نتا دیکھیے مفرد ہے اور انطا جمع ہے، चमड़े के दस्तरखान को कहते हैं निता, उसकी जमाम का फबोसितत फअल्का अलैहा तमर वलअक़ीत वस्सम। देखिए अभी हम तीनों चीज का जिक्र कर दिया ना, है इन तीनों चीज को मिला के बना के खजूर पनीर और घी। फकाल المسلمون قال المسلمون احدى امهات المؤمنين وما ملكت يمينه قالوا ان حجبها فهي احدى امهات المؤمنين فإن لم يحجبها فهي مما ملكت يمينه فلما ارتحل وطأ لها خلفه خلفهم کا مطلب اپنے پیچھے درست کیا، یعنی کہ جگہ بنائی ان کے بیٹھنے کے لیے، جگہ بنائی، جگہ کو ٹھیک ٹھاک کیا، اور اس کے بعد پردہ کھینچ دیا، پردے میں چادر کھینچ دی. حدثنا ابو الولید قال حدثنا ابو الولید قال حدثنا شعبہ وقال حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا وهب قال حدثنا شعبة عن حميد بن هلال عن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال كنا محاصري خيبر فرمى انسان بحراب بجراب فيه شراب فنزوت لاخذه فالتفت فاذا النبي صلى الله عليه وسلم فاستحييت. हाँ तो ये अब्दुल्ला बिन मुगफल अपना वाकया बयान कर रहे हैं कि हम खैबर का मुहासरा किए हुए थे, खैबर का मुहासरा किए हुए थे, तो महल पे यानी वो जो थे किले से किसी एक इंसान ने, किसी यहूदी ने एक थैला फेंका, जिराफ थैले को कहते हैं, चमड़े के थैले को जिराफ कहते हैं, एक थैला फेंका जिसमें चर्बी थी, तो मैं उछल कर उसकी तरफ भागा ताकि मैं उसे ले लूं। मुड़ के देखा तो देखा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे देख रहे हैं, तो मैं शर्म आया की वजह से फिर मैं आगे नहीं बढ़ा, मुझे शर्म आ गई कि आप क्या कहेंगे, देख तो मामूल चीज के लिए इतना उछल गए जहां आगे लेने के लिए। बाहर के मुसलमान उस वक्त फकर फाका के शिकार के थे। हाँ अली बिन उमर अन्न रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि पढ़िए जी। قال حدثني عبيد بن اسماعيل عن ابي اسامه عن عبيد الله عن نافع وسالم عن ابن عمر رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى يوم خيبر عن اكل اكل الثوم وعن لحوم الحمر الاهليه، نهى عن اكل الثوم هو عن نافع وحده ولحوم الحمر الاهليه عن سالم. यानी कि दो बंदे हैं जो रिवायत जिनसे है, तो कहीं इन्होंने दोनों को इकट्ठा कर दिया, दोनों की रिवायत को इकट्ठा करके कह दिया कि नहा यौम खैबरन अकल सौमी व अन लुहूमिल हुमरी ले लिया। बाद में तफसील बयान कर दी कि अकल सौम वाली रिवायत ये नाफे से है और लुहूमुल हुमरी इंसिया से जो ममानियत थी ये सालिम से है, नाफे से नहीं है। अलग अलग टुकड़ा हर एक ने रिवायत की है, दोनों से मुमानियत है, लेकिन अलग अलग जो है टुकड़े हर एक ने रिवायत की। हाँ पढ़िए। قال حدثني يحيى بن قزعة قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عبد الله والحسن ابن محمد بن علي عن أبيهما عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن متعة النساء يوم خيبر وأن أكل الحمر الإنسية. हाँ तो ये देखिए
अब्दुल्ला और हसन ये किन के लड़के हैं? मोहम्मद बिन अली, मोहम्मद बिन अली के लड़के हैं, और ये दोनों अपने बाप से रिवायत करते हैं, यानी मोहम्मद बिन अली। मोहम्मद बिन अली से मुराद मोहम्मद अल हनफिया, मशहूर है इब्नुल हनफिया के नाम से, हजरत अली के लड़के हैं। जैनुल आबदीन इन्हीं को कहते हैं, मोहम्मद बिन हनफिया ही को का लकब जैनुल आबदीन का है। वो अपने वालिद हजरत अली बिन तालिब से रिवायत करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतअ से, मुता जानते हैं अहले सुन्नत वल जमात के यहाँ मुता हराम है, शिया सिर्फ इसके कायल है रवाफिज़ा मुता का, वक्ती निकाह किया जाता है, सारी बातें पाई जाती हैं, लेकिन निकाह करते वक्त वक्त की तहदीद हो जाती है इतने दिनों की, इससे मना फरमाया मुते से और गधों के गोश्त खाने से, गधों के गोश्त खाने दो चीजों से मना फरमाया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। हाँ चलिए। جيش قال حدثنا محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال حدثنا عبيد الله بن عمر النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى يوم خيبر عن لحوم الحمر الاهليه قال حدثني اسحاق بن نصر قال حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا عبيد الله عن نافع وسالم عن ابن عمر رضي الله عنهما نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن اكل لحوم الحمر الاهليه. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو عن محمد بن علي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر عن لحوم الحمر ورخص في الخيل. قال حدثنا رسول صلى الله عليه وسلم खैबर के दिन गधों के गोश्त से मना फरमाया, लेकिन घोड़े की इजाजत दी, रुख्सत दी, तो घोड़ा खा सकते हैं। सिर्फ इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का इस मसले में इख्तिलाफ था, एक ज़ईफ हदीस पर उन्होंने अमल करके ये कहा था कि नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, अल्लुहुमिल खैले वल बिगाले वल हमीरे, लेकिन ये रिवायत सही नहीं है या मनसूख है, और कुरान मजीद की साहिल से भी इस्तदलाल किया हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने कि कुरान में है कि वल खैल वल बिगाल वल हमीर लितरकबूहा, कि इन जानवरों को हमने सवारी के लिए पैदा किया और जीनत जीनत के लिए, तो अगर खाना जायज होता तो खाने वाले जानवरों के साथ घोड़े का नाम लिया जाता, खाने वाले जानवरों का जिक्र किया बहीमतुल अनाम का, और इसमें जो तीन जानवरों का जिक्र है घोड़ा और खच्चर और गधा, तो जिस तरीके से गधे को नहीं खाया जा सकता, खच्चर को नहीं खा सकते हैं, तो घोड़े को भी नहीं खा सकते, गैर माकूलुल लहम जानवरों के साथ इसका जिक्र किया, ये उनका इस्तेदलाल है। तो भाई तो इनका गैर माकूलुल्लाह जानवरों के साथ जिक्र किया, इससे इस्तदलाल करना, घोड़े का बड़ा फायदा सवारी ही का है, अब यह कि उसे खा सकते हैं कि नहीं खा सकते, अब तो बहुत बैल वगैरह भी जूते जाते हैं, तो क्या मतलब है कि कहेंगे कि ये मतलब सिर्फ उसके लिए काश्तकारी के लिए है, तो दूसरा काम भी लिया जा सकता है, लेकिन असल काम क्या है, असल काम तो यही है बार बार गाली घोड़े का, लेकिन बाहर के उससे इजाजत, अकबर मनफात के लिहाज से उसका जिक्र किया कि सवारी ये उसकी अकबर मनफात है, लेकिन खाना ना खाना ये अलग मसला है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब घोड़े की में रुख्सत दी तो जायज, बार के इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैहि इन्हीं का इख्तलाफ था, वो भी अपने वफात से तीन दिन पहले इस मसले में रुजू कर लिया, तीन दिन पहले रुजू कर लिया, जब रुजू कर लिया तब किसी का इख्तलाफ ही नहीं रहा। हाँ अब भी मतलब है कि घोड़े को कहाँ लोग खाते हैं, ना खाना अलग बात है, अब कछुआ कछुआ लोग नहीं खाते, लेकिन हलाल है उसके इल्लत में कोई शुबा नहीं। एक मरतबा दारुल हदीस रहमानिया का लोग वाकया जिक्र करते हैं, कछुए के बारे में बात हुई तो उसकी हिल्लत ही की सब सारे लोगों ने कि भाई हलाल है,
जानवर माई अवल हिल्लो मै ततु, जितने जो है जानवर उसमें हलाल है, माई कछुआ हो मेढक हो वगैरह वगैरह, तो वहां के जो नाजिम साहब थे मुअस्सिसो बानी शेख अताउर रहमान, वो बहुत बड़ा सा कछुआ ले आए और उन्होंने मतलब यह है कि पेश किया, लेकिन कोई भी किसी ने भी हाथ नहीं लगाया। तो देख हलाल होना अलग बात है, ना खाना अलग बात है, बहुत सी हलाल चीजें कुछ लोग नहीं खाते, उन्हें पसंद नहीं होती, तो ये ना खाना इस बात की दलील नहीं है कि वो हराम। तो अल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घोड़े के गोश्त की रुख्सत जरूर दी, लेकिन आम तौर से कहीं तो हमने नहीं सुना है कि घोड़ा लोग दबा करके खाते हो। इधर बिहार में एक गांव है, वो बहुत मशहूर हो गया कि ये लोग घोड़ा खोर है। कभी किसी जमाने में यही जैसे शेख अताउर रहमान ने कछुआ लोगों को पेश किया था, तो उस जमाने में भी कुछ लोगों ने लोगों को बतलाने के लिए कि इसे खा सकते हैं घोड़ा जबह किया था, तो वो गांव ही मशहूर हो गया कि ये लोग घोड़ा खोर है। قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا عباد عن الشيباني قال سمعت ابن أبي أوفى أصابتنا مجاعة يوم خيبر فإن القدور لتغلي قال وبعدها نضجت فجاء منادي النبي صلى الله عليه وسلم لا تأكلوا من لحوم الحمر شيئا وأهرقوها قال ابن أبي أوفى فتحدثنا أنه إنما نهى عنها لأنها لم تخمس وقال بعدها نهى عنها وقال بعضهم انها البطة لانها كانت تاكل العذرة. ہاں یہ دیکھیے حدیث ہے حضرت عبید اللہ بن ابی اوفا سے، ابن ابی اوفا سے عبداللہ بن ابی اوفا سے روایت ہے، کہا کہ ہمیں بہت فقر و فاقہ لاحق تھا، ہم بہت بھوکے تھے خیبر والے دن، اور اس میں ہاڈیوں میں گوشت پک رہا تھا، گوشت پک رہا تھا، جوش مار رہی تھی ہانڈیاں گوشت سے، ابل رہی تھی، اور کچھ تو پک چکے تھے گوشت کچھ ہانڈیوں کے، وہ بعض ہوا نزیت اور بعض ابھی پکے نہیں تھے کچے تھے۔ ابھی دوسری روایت میں نیا کا لفظ آیا ہے، یہاں تو بعض پک چکے تھے اور بعض ہانڈیوں میں گوشت ابھی کچے تھے۔ جا منادی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک اعلان کرنے والا، آواز لگانے والا، اس نے آواز لگائی کہ لا تاکلوا من لحوم الحمر شیئا، کچھ بھی نہ کھاؤ، گدھوں کے گوشت میں تو کچھ بھی نہ کھاؤ، اور اسے کیا کر دو، بہا دو۔ عبداللہ بن ابی اوفا کہتے ہیں کہ ہم صحابہ نے آپس میں گفتگو کی کہ آخر کیوں منع کر دیا، تو کچھ نے کہا کہ لئنھا لم تخمس، ابھی وہ تقسیم نہیں ہوا، ہمارے خمس نہیں نکالا گیا، تقسیم نہیں ہوا، اس وجہ سے۔ وقال بعض، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خمس نکالا جاتا اور پھر مجاہدین میں تقسیم کیا جاتا۔ وقال بعض نہا انہا، البتہ نہیں، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے منع، وجہ خمس نہیں ہے، اس کو مطلب حرام جانور ہے، منع کر دیا، اور وجہ کیا ہے کہ یہ گندا جانور ہے، گندگی کھاتا ہے، اگلا کھاتا ہے۔ آگے چلی تو نجاست جی کی وجہ سے حرام کیا، صاف ہے فہین نہار ایک سن ہے نجس۔ قال حدثنا حجاج بن منہار قال حدثنا شعبة قال اخبرني عدي بن ثابت عن البراء وعبد الله بن ابي اوفى رضي الله عنهما انهم كانوا مع النبي صلى الله عليه وسلم فاصابوا حمرا فتبخوها فنادى منادي النبي صلى الله عليه وسلم اكفئوا القدور۔ تو یہ جو ہے صرف جہاں تک کیا کہتے ہیں گدھے کا گوشت ہے، تو امام مالک اس کے قائل ہے، مالکیہ اس کے قائل ہے اس کی اباحت کو، کہ گدھوں کو کھا سکتے ہیں، اور ان حدیثوں کی تعویل یہ کیا کرتے ہیں، ان حدیثوں کی کہ اللہ کے رسول نے منع کیا تھا کیونکہ سواری کم ہو جائے گی، بار برداری کا جانور ہے، لوگ اس کو کاٹ کے کھانے لگیں گے، تو اس وقت تو اور سواری نہیں، یہی سب سواری تھی، بار برداری کا جانور تھا،
घोड़ा है और क्या कहते हैं गधे हैं, उन लोगों ने ये तारीफ की। ये या ये है कि ये सब जो है कि ये चूंकि चूंकि क्या कहते हैं बार बार तारीफ क्या जानवर है, तो ये मालिकिया के यहाँ ये दोनों तावीले तो है, ये दोनों तावीले, लेकिन असल वजह क्या है वो जो कुछ हदीसों में है कि आपने मना फरमाया हमेशा हमेशा के लिए क्योंकि ये नजीस जानवर है। यहाँ जो हदीस में कि हम लोगों ने आपस में गुफ्तगू की कि क्यों मना किया कि माले खुमुस नहीं निकाला गया था, तो माले खुमुस अगर नहीं निकाला गया था तो भूखे थे खाने पीने के लिए, अगर पका लिया तो पते हड्डी हाड़ियों को उलटने का आप हुक्म देंगे, भाई भूखे थे और सबका उसमें हिस्सा था, ठीक है सभी खाते उसमें, तो तकसीम से पहले तो भाई गुंजाइश है इतना मतलब खा लेने की खाने पीने के लिए, माल नहीं बना सकता, मिल्कियत नहीं बना सकता, लेकिन माल गनीमत को तकसीम से पहले इतनी गुंजाइश मौजूद होती है, और वो भी मुजाहिदीन के लिए जो भूखे भूखे थे, तो ये वजह इस वजह से हराम किया हो। इतनी शदीद हुरमत के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हांडियों को मतलब घोलने का हुक्म दिया, गोश्त को बहाने का हुक्म दिया, महज इस वजह से कि कबल तकसीम ले लिया गया। या ये है कि कील अनहा नहा अनहा लिल हाजते वकील लअन्ना अखज़ुहा हाजान तावीलान लिअसहाब माल। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का साहब पे ही तो तावील करते हैं कि भाई तकसीम से पहले इस वजह से आपने मना किया था, ये हराम नहीं है। वहां जो आपने हुक्म दिया कि हांडियों को क्या कर दो, उसको उलट दो और गोश्तों को बहा दो, तो इस वजह से कि तकसीम से पहले इन लोगों ने ले लिया था, तो सबब फिले राह कटे नहा नजसा, ये सही है कि नजासत की वजह से ऐसा। और जो लोग हाजत के लिए कह रहे हैं, अरे भाई अगर ये क्या कहते हैं उसके लिए तकसीम से पहले की बात होती तो ये चीज ज्यादा से ज्यादा मकरूह होती, हराम तो नहीं होती। कि तकसीम से पहले अगर कर लिया तो हराम है, और हुर्मत की वजह से आपने कहा दिया तो हराम है, ना खाओ इसे। तो मालिकिया चूंकि इनके यहाँ हलाल है इनका गोश्त गधों का, इस वजह से ये सब तावीलात तो उनको सूट करती है, लेकिन ये सही तावीले नहीं है, ये दोनों तावीले हैं। ले अन्ना ताकुलो कानत ताकुलो अल्लाह, जो गंदगी खाते नजासत खाने की वजह से तो भाई ठीक है, ज्यादा ज्यादा मकरूह होगा, तो जानवर नजीस खाते हैं तो क्या बिल्कुल गोश्त ही आराम हो जाएगा, और उसका अलग हुक्म है कि भाई इस तरीके से जानवर मतलब यह है कि जो गंदगी वगैरह खाएं तो कुछ दिनों तक उसको बांध दिया जाता है ताकि वो नजासत ना खा सके। हाँ तो किनके नजदीक गधे का गोश्त हलाल है, सिर्फ मालिकिया के नजदीक गधों का गोश्त हलाल है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हांडियों को उलटने का हुक्म दिया तो ये कहते हैं कि माल गनीमत के तकसीम से पहले ही ये वजह है, लेकिन ये वजह माकूल नहीं हो सकती क्योंकि इसकी वजह से इतनी आप सख्ती नहीं फरमाते, और गुंजाइश होती है माल गनीमत को तकसीम से पहले कोई खा ले, मालिक को चुरा के उसकी मिल्कियत नहीं बना सकता। चलिए अगली हदीस। قال حدثني إسحاق قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا شعبة قال حدثني عدي بن ثابت سمعت البراء وابن أبي أوفى يحدثان عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال يوم خيبر وقد نصب القدور أكفئ القدور. पहले हज्जाज बिन मिनहाल वाली पढ़ी, दूसरी उसके बाद क्या कहते हैं इसहाक हज्जाज बिन मिलहाल वाली भी अब्दुल्लाह बिन अबी औफा से रिवायत है कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे तो उनको उन्होंने हासिल किया क्या गधे, उसको जबह करके पकाया गोश्त,
तो एक पुकारने वाले ने हजरत अबू तलहा को भेजा था इलाज करने के लिए। अकफ़ऊ और इकफ़ऊ दोनों पढ़ा गया कि डेगों को हाडियों को क्या कर दो, पलट दो। और दूसरी हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर वाले दिन फरमाया इस हाल में कि लोगों ने हाडियां नसब कर दी थी यानी चढ़ा दी थी, चूल्हे पर रख दिया था, गोश्त पक रहा था। क्या फरमाया? अकफ़ऊल खुदूर, हाड़ियों को पलटने का हुक्म दिया। चलिए अनिल बराए अगली हदीस। हदसना मुस्लिम قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن عدي بن ثابت عن البراء قال غزونا مع النبي صلى الله عليه وسلم نحوهم. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا ابن أبي زائدة قال أخبرنا عاصم عن آمر عن البراء بن عازب قال أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة خيبر أن نلقي لحوم الحمر الأهلية نئة ونضيجة ثم لم يأمرنا بأكله بعد. तो हमें गज़वे खैबर में हुक्म दिया कि हम गधों के गोश्तों को उड़ेल दें, उड़ेल दें, चाहे वो कच्चे हो चाहे नतीजा पक चुके हो। और उसके बाद आपने कभी भी हमें इजाजत नहीं दी। अरे मुता को भी तो मना किया था खैबर में, लेकिन आमे अवतास, अवतास वाले साल जंगी अवतास में आपने उसकी इजाजत दे दी थी, ताइफ और अवतास वाली जंग में। लेकिन गधे की जो हुरमत हुई तो फिर बाद में कभी भी उसकी कुछ दिनों के लिए इजाजत आपने नहीं दी, हमेशा हमें उसके लिए हराम कर दिया। चलिए फस्तमर तहरीम हो, ये हुरमत अबदी दायमी हुरमत है, कोई आर्जी नहीं थी। अलहदसनी मोहम्मद उबनो قال حدثني محمد بن أبي الحسين قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي عن عاصم عن عامر عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لا أدري أنهى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم من أجل أنه كان حمولة الناس فكره أن نذهب حمولتهم أو حرمه في يوم خيبر لحم الحمر الأهلية. हजरत अब इब्ने अब्बास अब्दुल्ला बिन अब्बास कुछ तरद्दुद का इजहार कर रहे हैं, हराम तो किया, उसकी वजह क्या? कि ये लोगों की सवारी थी तो आपने ये नहीं चाहा कि लोग ज़बह कर करके खा जाएं और सवारी खत्म हो जाए, कम हो जाए, या इस वजह से हराम किया कि वो हराम जानवर है? हराम जानवर है, इस वजह से हराम। उनको तरद्दुद था हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु को, हुरमत की वजह के बारे में तरद्दुद था, हुरमत की वजह के बारे में, हराम होने के बारे में, हुरमत की वजह क्या? तो हुरमत की वजह जैसे दूसरी हदीसों में है ना कि नारी सुन साफ बयान कर दिया है। नवी कहते हैं सबब फिल अमर बिल इराकत अन्नहा नजसतुन, जो लोग जायज कहते हैं वो ये सब तावीलात को ठीक है, मारे खुमुस नहीं निकाला गया था उसमें से, तो उससे पहले ही उन लोगों ने इसको जमा करके पका लिया था गोश्त को, तो ये सब वजह नहीं है। अगर ये सब वजह होती तो इतनी सख्ती आप नहीं फरमा, वो हराम जानवर है, इस वजह से आपने मना फरमा। हदसन हसन उम्र इसहाक चली قال حدثنا الحسن بن إسحاق قال حدثنا محمد بن صابق قال حدثنا زائدة عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر للفرس سهمين وللرجال سهما وللراجل سهما قال فسره نافع فقال إذا كان مع الرجل فرس فله ثلاثة أسهم فإن لم يكن له فرس فله سهم. ها ابن عمر كي حديث حضرت ابن عمر كي उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर वाले दिन घोड़े के लिए दो हिस्से, तीन हिस्से दिए, दो घोड़े, तो सिर्फ घोड़े के लिए, फरस के लिए दो घोड़े लगाए। लेकिन अहनाफ क्या कहते हैं कि जिसके पास घोड़े हो उसको दो हिस्से लगेंगे और जो जिसके पास घोड़े ना हो एक हिस्से। घोड़े समझ में आ रही है कि भाई देखो तीन हिस्से कैसे हो जाएंगे? यहाँ फरस से मुराद उन्होंने फारिस कहा है कि फरस
ये राजन के मुकाबले में है, तो ये फारिस है यानी घोड़े वाले के लिए दो हिस्से, दो हिस्से का मतलब एक हिस्सा घोड़े का और एक हिस्सा खुद उसका राजी का घोड़े वाले का, ये राजन के बिल मुकाबले है। लेकिन खुद नाफे क्या तफसीर कर रहे हैं, नाफे ये तफसीर कर रहे हैं कि घोड़े के दो हिस्से यानी घोड़े ही के दो हिस्से और आदमी का एक हिस्सा हो गया, घोड़े वाले का तीन हिस्सा हुआ। इनकान मार रजुल फरसुन फलहू सलासत वसुन इन लम यकुन लहू फरसुन फलहू साहब। तो ये बात हर एक के अपने मतलब समझने का अलग अलग अंदाज है। उन्होंने समझा कि देखो घोड़े को इंसान में कैसे फजीलत दे सकते हैं, फजीलत की बात नहीं है, असल में खर्च की बात है। एक इंसान पे जितना खर्च होता है उससे डबल खर्च क्या कहते हैं घोड़े पे होता है, घोड़े पे बहुत खर्च होता है, वो भी कौन सा जानवर जो जिहाद के लिए जंग के लिए बड़े बड़े कामों के लिए जो घोड़ा तैयार किया जाए, बहुत खिलाना पड़ना पड़ता है और देख रेख करनी पड़ती है। दूसरे ये है कि राजिल और फारिस की कारकर्दगी में बहुत ज्यादा फर्क होता है। एक आदमी घोड़ा नहीं है तो उसकी कारकर्दगी बहुत कम होती है, घोड़े वाले की कारकर्दगी जिहाद में खास तौर से उस वक्त जबकि ये सब सारे सिस्टम नहीं थे सवारी वगैरह के, उस वक्त घोड़े ही से सब मार के हल किए जाते थे, उसकी कारकर्दगी डबल से भी बढ़ जाती है फारिस की किससे राजिल से। तो ये चीज इस तराजुल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कही है, ये नहीं कि घोड़े की फजीलत है आदमी से, नहीं फजीलत की बात नहीं है, दरअसल कारकर्दगी का मसला है। और घोड़े वाला जो क्या कहते हैं घोड़े पे जो मेहनत करता है जो खर्च करता है उसकी भी बात आ गई। एक हदीस और पढ़ लीजिए। अच्छा चलिए यहीं तक।